name is Tejas and welcome to my story. देखिए, 4 लोगों की बात सुनने से अच्छा है कि अब ये याद रखो कि गणपति के पहले दिन अगर आपको कोई धक्का दे तो सह लेना। और कान और दिमाग एकदम खुले रख के चलना। क्योंकि इतनी कड़ी धूप में शायद ही कोई इतनी देर फोटोग्राफी कर पाएगा। हाँ, तो ये सब साइड में रख के मुद्दे की बात करते हैं। हाँ जी, उस दिन हमने जो एक्सपीरियंस किया शब्दों में शायद ही कोई उसे बता पाए। देखिए, अभी रात होगी वीडियो एडिट करते करते, थोड़ा शेयर कीजिएगा। और बात की जाए पुणे के ढोल की, जो कि हमने बचपन में सुना था, उससे कहीं गुना बेहतरीन गूज़बम्स देने वाला एक्सपीरियंस रहा है मेरा। अब इतनी धूप में मोमेंट्स कैप्चर करते करते भूख तो लगनी ही थी ना, तो हम सीधे निकल पड़े सिटी के कैफ़े में पेट पूजा करने। देखो, पहली बात तो है, मैं अपने आप को एक ब्लॉगर नहीं मानता। कैमरा पकड़ के बड़बड़ाने में मुझे कोई इंटरेस्ट नहीं है। ये कहानी आप तक पहुंचाना चाहता हूँ। आशा है कि आपको कहानी अच्छी लगे। क्यों नहीं इस वीडियो को और मेरी मेहनत को और लोगों तक पहुंचाने में आप मेरी मदद करो। मान लीजिए अगर हर एक व्यूअर 5 लोगों तक शेयर करे तो मेरी मेहनत और अच्छे से निकल कर आएगी। तो जल्दी मुलाकात होगी आपसे, मिलते इसी चैनल पे। अरे ये तो पुणे का ब्लॉग है ना, इसे ऐसे थोड़ी ख़त्म करेंगे। थोड़ा
वैसे पता चला कि आजकल आपके घर मोदक ज़्यादा बन रहे हैं, कभी हमें भी बुला लीजिएगा।